जो भी वीडियो आपने देखा उस वीडियो में हमने Redmi का एक 8A फोन किया था जिसमें कुछ हार्ड डिस्क का एरर था। फोन Redmi लोगो पे रीस्टार्ट हो रहा था, तो उसकी हार्ड डिस्क को उतारा और दोबारा से बनाकर उसको फिक्स किया। तो आप देख सकते हैं कस्टमर का डाटा एज इट इज सेव्ड है, क्योंकि अगर हम इसको प्रोग्राम करते हैं तो डाटा सारा चला जाता, लेकिन कस्टमर का डाटा इंपॉर्टेंट था, तो इस वजह से हमें जो है हार्ड डिस्क को ऐसे ही करना पड़ा। लेकिन लकीली जो फोन है विद द हेल्प ऑफ हार्ड डिस्क अभी ये रिपेयर हो चुका है और डाटा भी कस्टमर का सेव है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि मेरे मोबाइल रिपेयरिंग बैच चल रहे हैं। किसी ने भी अगर मोबाइल रिपेयरिंग ट्रेनिंग में बैच को ज्वाइन करना हो तो मेरे साथ कांटेक्ट कर सकता है। मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में छोड़ रहा हूं, आप उस नंबर पे कॉल करके अपनी जो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं।